हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास आया था ये DZ 350 मॉडल सोनी का। इसके अंदर बहुत ही अजीब फॉल्ट था। इस होम थिएटर में एक राइट का चैनल और एक वूफर का चैनल ही चल रहा था। बाकी कोई स्पीकर नहीं चल रहा था और बाकी में हल्की हल्की साउंड आती थी लेकिन प्रॉपर तरीके से साउंड नहीं आ रही थी। तो इसके अंदर हमने क्या क्या काम करा है, आईसी को हमने हीट कर लिया, पेस्ट वेस्ट लगा के अच्छी तरह से थिनर से धो लिया था, लेकिन फिर भी ये फॉल्ट नहीं निकल रहा हमारा। तो ज़्यादातर हमारा डाउट इस आईसी पे होता है, लेकिन ये आईसी भी हमारी ओके है। तो इसके अंदर हमने ये देखा कि यहाँ पर से जो सिग्नल है इसके ऑडियो के, जो स्पीकर्स में जाते हैं, वो हमारे प्रॉपर इस कनेक्टर्स पे पहुंच नहीं रहे हैं। तो इसमें क्या फॉल्ट होता है कि कुछ टाइम पड़े होने के बाद कोयलें लगी हुई हैं, इसके पिन के नीचे कार्बन आ जाता है, जिसकी वजह से वो पिनें डिस्कनेक्ट हो जाती हैं। तो हमने जो जो पिनें डिस्कनेक्ट थी वो हमने यहाँ से ज्वाइन कर ली है, ये देखिए इस तरह से। तो हमने ये ज्वाइन करी तो इसके बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ से सराउंड में भी साउंड आ गई और सेंटर में भी स्पीकर में साउंड आ गई। थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।